काला धन ही नहीं बल्कि दुनिया में सब कुछ इंडिया के पास होगा। बुजुर्गों, मैंने ये कहा था कि मैं युवाओं को नौकरी दूंगा। मैंने वो काम किया। मैंने रेलवे में नौकरी दिलाया याद ही रहेगा। और गूगल पे जो जो खतरनाक चीज थी सभी को बंद कराया। अरे मोदी बोलता है हमको जेल में फंसवा के चल गया है मोदी। अरे हम भी भाजपा में मिलते तो हमारा भी सरकार बनता, लेकिन हमारा सरकार बनता है तब हम जेल से निकलेंगे और मोदी से सामना करेंगे और कहेंगे मोदी तू मेरा 5 साल का बिहार का पैसा लुटा है, एक एक तुमसे हिसाब लेना चाहते हैं। अरे तुम क्या हिसाब लोगे? तुमने तो जंगल राज बना दिया पूरे बिहार को, और जंगल राज बनाने वाले कभी मंगल नहीं ला सकते हैं। मैंने अमित शाह को पूरे बिहार के बागडोर दिया था। नीतीश कुमार ने भी आपका साथ छोड़ दिया है और मेरे साथ नीतीश कुमार आके बोल रहे हैं नरेंद्र भाई लालू बहुत चोर है। लालू बहुत चोर है। लगा था कुछ दूसरा घटना होगी। भैया क्या कर रहे हैं? लोग कहता है कि भारत के चौकीदार हैं और तेजस्वी बाबू जो कि मेरे नन्हे बाबू हो कहते हैं कि यहाँ के पब्लिक थानेदार है। तो भाई और बहनों, टोपी टोपी एक होता है, थानेदार चौकीदार का ही पक्ष लेगा। इतना ही बात। शाहरुख खान का हे मोदी जी, मैं आपको बहुत मोहब्बत करता हूँ, मेरी किरण को मिला दीजिए मोदी जी। मैं किरण से प्यार करके मैं जिंदा रह जाऊंगा। डर फिल्म में मुझे किरण नहीं मिली, लेकिन इसमें तो मिला दीजिए मोदी जी। जॉनी लीवर। मोदी जी आपको शर्म नहीं आता है? आपने बोला कला धन लाएंगे, लेकिन कला धन के नाम पे लोगों का ब्लैक खाता कर दिया है। मेरे खाता में 5 रुपये नहीं है, मेरी सारी पैसा लूट हो गई मोदी जी। मैं किसके पास जाऊं? योगी जी कहते हैं, मुझे लगता है मैं क्या करूं? आप लोग के बातों से परेशान हूं। आपको अब की बार प्रधानमंत्री बनाऊंगा तो कला धन नहीं बल्कि मेरा ही धन सारा चला जाएगा। और क्या बोले भैया? और क्या बोले? छोड़ दीजिए, कंटिन्यू है अभी। और कुछ बोलना है? ढक्क चिके डा बंगले पे आना, प्रमोशन की बात करेंगे। आओ, मेरा नाम है शक्ति कपूर, मैं करता हूँ मोदी से प्यार। मोदी मेरा है, मोदी मेरे देश के लिए लड़ता है। मोदी ने क्या इरादा किया है? पाकिस्तान को धूल चटा दिया है। संकट बिहाड़े, मोदी ने क्या क्या काम किया है? मैं गन्ना चूसू और पानी यहाँ से खा के थूकू तो पूरे पाकिस्तान को झाड़ दू। हो गया। सर्जिकल स्ट्राइक वाला तो बोलवे नहीं किया। ना वो नहीं बोलेंगे। सर्जिकल स्ट्राइक क्या बोल? सर्जिकल स्ट्राइक के बारे में कैसे कैसे मोदी जी मैंने ये बोलते हैं इरफान खान कल प्रधानमंत्री थे पाकिस्तान के, इमरान खान। नरेंद्र भाई कहते हैं कि मेरे देश में पाकिस्तान जो कि उनके देश से गद्दारी करता है। तू गद्दार है। हमारे देश को तू चाहता है कि मैं तोड़ के इस देश को खा जाऊं, लेकिन चूहे कभी शेर नहीं हुए।